school students, I hope you all are fine and safe at your places. So yes, welcome back to our EVS class. I hope you all are very much awaited for the next chapter. Yes, our 16th chapter, that was Where Animals Live. We completed that chapter yesterday. Not bookwork is completed, bookwork is completed. And I hope you all understand the meaning of where animals live, like कहाँ कहाँ shelter होता है, किस तरह से birds nest बनाते हैं, कौन सा animal कहाँ पर रहता है. So this was about that chapter and we have completed that chapter. Yes, today we are going to start a new chapter. Okay, so I want to inform you that we are starting chapter number 17 now. And that chapter name is Reproduction in Animals. So we will be learning again about animals, but this is much better than that chapter. उसमें हमने सिर्फ shelters के बारे में read किया, that कहाँ पर animals रहते हैं. So today we will be learning about more about animals, like reproduction in animals. So first of all, I want to clear that. What is the meaning of reproduction? First question arises that what is the meaning of reproduction, right? So yes, reproduction means it is the process by which animals give it is the process by which animals produce their young ones or babies. Okay, young ones means small babies होते हैं जो उनको जो birth देते हैं, that process is known as reproduction. That process is known as reproduction. Clear about the meaning of reproduction? Again, I am telling you, the process by which animals produce their young ones or babies, this process is known as reproduction. Clear? So yes, all the living beings reproduce. Reproduce means birth dena. जितने भी लिविंग बींग्स होंगे, लिविंग थिंग्स होंगे, वो रिप्रोड्यूस करते हैं. ठीक है, इट कैन बी एनिमल्स और इट कैन बी ह्यूमंस आल्सो, वी आल्सो. ओके, सो यस, सम एनिमल्स रिप्रोड्यूस, लाइक सम एनिमल्स ले एग्स, कुछ एग्स के कुछ एग्स ले करते हैं, कुछ एग्स प्रोड्यूस करते हैं. एंड सम जो एनिमल्स होते हैं, दे गिव बर्थ टू यंग वंस. तो टू टाइप्स के होते हैं एनिमल्स. फर्स्ट कुछ एनिमल्स एग्स ले करते हैं और जो कुछ एनिमल्स हैं वो बर्थ देते हैं यंग वंस को. क्लियर? सो लेट्स स्टार्टेड एंड लर्निंग अबाउट दिस चैप्टर. सो फर्स्टली आई विल बी टेलिंग यू अबाउट animals that give birth to the young ones. About this topic I will be telling you. Okay, about this topic I will be telling you. Firstly, okay, so yes, first is animals that give birth to young ones. Birth to young one or babies, we can say. जो newborn babies होते हैं, newborn animals के babies भी होते हैं, उनको young one बोला जाता है. ठीक है, so animals that give birth to young one and produce milk to feed them. और उनको जो feed देना, feed means उनको खाने के लिए, उनको ग्रो करने के लिए जो चीज चाहिए, दैट इज द मिल्क. एंड प्रोड्यूस मिल्क टू फीड दैम, और मिल्क भी प्रोड्यूस करना, वही एनिमल्स मिल्क भी प्रोड्यूस करेंगे और वो एनिमल्स उस मिल्क को अपने यंग वंस को फीड करेंगे, उनको खाना देंगे. सो उन एनिमल्स को क्या कहा जाता है? दे आर कॉल्ड मैमल्स. दे आर कॉल्ड मैमल्स, उनको मैमल्स बोला जाता है. ओके, so these animals carry their young ones inside their bodies. तो ये जो animals होते हैं, ये अपने young ones को अपनी body के अंदर ही carry करके रखते हैं,
Okay, so they give these animals carry their young one inside their bodies till they are born. तब तक अपनी body में रखते हैं जब तक वो born नहीं हो जाते, जब तक वो पैदा नहीं हो जाते. Clear? Till then they born. Again, I am repeating, animals that give birth to young one and produce milk to feed them, those animals are known as mammals. Those animals are known as mammals, and these animals carry their young ones inside their bodies till they are born. जब तक वो born नहीं हो जाते. So there are lots of animals like cows, elephants, and dogs, cats, deer, and you know the main thing, humans are also mammals. Humans भी mammals हैं. Mammals क्यों होते हैं? जो अपनी body के अंदर ही दूसरे young one को carry करके रखते हैं तब जब तक वो born नहीं हो जाते. So humans are also yes mammals. Humans भी mammals हैं. Main thing जो है humans भी mammals हैं, and जो है एक baby को birth देते हैं, right? Humans are also mammals, and cows, elephants, dogs, cats, deers, fishes, whales, dolphins, these are all mammals. These animals are mammals. They look like fishes, but they are also mammals. Fishes, जो mammals हैं, fishes mammals नहीं हैं. Sorry, fishes are not mammals. Whales and dolphins, they look like fishes, but they are mammals. They give birth to the young ones in their they carry themselves in the body until they are born. Okay, so yes, this was about the animals that give birth to the young one, and mammals are the most developed. All मतलब सारे animals में जो सबसे ज़्यादा development होती है वो mammals में ही होती है. ठीक है. So again, animals that give birth to young one and produce milk to feed them, those animals are known as mammals, and even humans are also mammals. Clear about the topic mammals and animals that give birth to the young ones. Now I will be telling you about the animals that lay eggs. जो eggs देते हैं, animals जो eggs देते हैं, हम उनके बारे में read करेंगे. So yes, animals that lay eggs. Eggs कौन कौन से animals देते हैं? Birds eggs देते हैं. Birds, fish, insects, snakes, crocodiles. These are the animals that lay eggs. ये eggs lay करते हैं. They did not give birth to the young ones. They just egg lay करते हैं. और फिर उस egg में से baby आता है, right? उस egg में से baby आता है. So all birds lay eggs. So जो सारे birds हैं वो eggs को lay करती हैं. And female birds lay eggs in their nest. जो female birds होती हैं, वो अपने eggs को कहाँ पर जन्म देती हैं? In nest. अभी हमने last chapter में पढ़ा था about the nest, उनके shelter के बारे में कि birds कहाँ रहते हैं. They live in their nest. अल अपना nest खुद बनाते हैं to protect themselves and to lay eggs. तो जो birds हैं, female birds हैं, they lay eggs in their nest. यहाँ पर मैं आपको egg के बारे में बताऊंगी. I will be telling you about the egg firstly. So let's learn about the egg. So I'm here making a structure, and this
guys, this is the internal structure of an egg. Egg ka andar ka part show kar rahi hu main. So even I am seeing the color also. This is of the totally white color. Outer area. This is of the yellow color. Substance. It is something like more dark yellow. So that is. Okay, so firstly, let's learn about the egg. Ki egg ke parts ke bare mein inside the egg kya hota hai. Each egg has a hard protective outer shell. ये जो प्रोटेक्टिव आउटर शेल होती है ना एग के बाहर एक प्रोटेक्टिव आउटर शेल बनी होती है जिससे एग अंदर ब्रेक नहीं होता होता है ना एक ऐसा ऊपर कवर अप होता है एग के ऊपर तो इनसाइड द शेल वहां पर क्या होता है एक स्टिकी लिक्विड होता है उसको क्या बोलते हैं यहाँ जो ये वाला जो एरिया है ये व्हाइट कलर का ये पार्ट को हम क्या बोलते हैं एल्ब्यूमेन दैट इज नोन एज एल्ब्यूमेन And it is also called as egg white. इसको egg white भी बोला जाता है. इस part को egg white भी बोला जाता है. Albumen और egg white. Clear? Now inside it, इसके अंदर क्या होता है? Yellow color का liquid होता है. This liquid inside it, this liquid, yellow color liquid is known as yolk. इस yellow color के liquid को बोला जाता है yolk. क्लियर ये जो बाहर वाली है प्रोटेक्टिव शेल बोला जाता है इसको दिस इज द प्रोटेक्टिव शेल एंड आफ्टर दैट इसका जो अंदर का पार्ट है दैट इज व्हाइट कलर पार्ट दैट इज आल्सो नोन एज एग व्हाइट एल्ब्यूमेन एंड द थर्ड सेंटर में जो होता है इसके इनसाइड द एल्ब्यूमेन देयर इज अ येलो कलर सब्सटेंस लिक्विड सब्सटेंस दैट इज नोन एज योक उसको योक बोला जाता है एंड देन उसके बीच का बिल्कुल का सेंटर पार्ट देख रहे हो यस यू नो दिस सब्सटेंस प्रोवाइड्स जो योक है वो क्या करता है दैट प्रोवाइड फूड टू द बेबी ग्रोइंग इनसाइड ये जो अंदर बेबी ग्रो हो रहा है इस पार्ट के अंदर बेबी ग्रो हो रहा है ठीक है यहाँ पर बेबी ग्रो हो रहा है तो इसको जो खाना पहुंचाता है फीड कौन करता है ये पार्ट योक पार्ट जो है बिल्कुल उसको फूड प्रोवाइड करता है बेबी को जो बेबी अंदर ग्रो हो रहा है एंड दिस बेबी इज कॉल्ड एम्ब्रियो इस बेबी को क्या बोला जाता है एम्ब्रियो क्लियर एग के अंदर जो बेबी होता है उसको बोला जाता है एम्ब्रियो सो एम्ब्रियो डेवलप्स इनटू अ चिक Only when the egg is kept warm. अब जब तक एग को वार्म रखा जा रहा है एग अगर वार्म हो रहा है एग को ऐसी जगह पे रखा हुआ है कि अगर एग नेस्ट में है तो वो वार्म रहेगा ठीक है अगर एग को वार्म रखा जा रहा है अगर उसको वार्म प्लेस पे रखा जा रहा है तो क्या होगा एम्ब्रियो किस में डेवलप हो जाएगा चिक में एम्ब्रियो से एक चिक बन जाएगा चिक क्या होता है बिल्कुल स्मॉल सा एनिमल ठीक है इट इज छोटा सा चूजा जिसे कहते हैं चिक बन जाता है इट कन्वर्ट्स इनटू अ चिक ओनली व्हेन जब उसका एग है उसको हमने वार्म प्लेस पे रखा है द पेरेंट बर्ड कीप्स द एग वार्म जो पेरेंट बर्ड होता है जो बर्ड जिस बर्ड का भी एग होता है वो उसे बिल्कुल वार्म रखता है बाय सिटिंग ऑन इट उसके ऊपर बैठकर उसके ऊपर बैठा रहता है वो बर्ड और उसको वार्म रखता है आफ्टर 21 डेज के बाद क्या होता है जो पूरा चिक ग्रोन हो जाता है जब चिक बन जाता है तो वो क्या करता है धीरे धीरे बड़ा होकर एग को ब्रेक कर देता है तो धीरे धीरे बड़ा होकर वो क्या करता है एग को ब्रेक करता है और बाहर आ जाता है क्लियर सो दिस वॉज अबाउट द एग फर्स्ट लेयर A protective layer that is shell and inside it white color substance that is albumen and inside it there is a yellow color substance that is yolk it provides food to the baby which growing inside and the baby is known as the embryo jo baby uske andar born ho raha hai uska name hota hai embryo clear
ओके दिस वॉज अबाउट एग. नाउ अभी जैसे मैंने बताया एग विल प्रोड्यूस एग विल डेवलप इन टू अ चिक. अभी जो है एग क्या हो गया है चिक के अंदर कन्वर्ट हो गया है. अब वो चिक जैसे जैसे बड़ा हो रहा है वो एग से बाहर निकलेगा और एग को ब्रेक करेगा और बाहर आ जाएगा. तो जो एग को ब्रेक करके बाहर आ रहा है उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हैचिंग. दैट प्रोसेस इज नोन एज हैचिंग. इस प्रोसेस को बोलते हैं हैचिंग. द यंग वंस डोंट हैव फैदर्स एंड देयर आईज आर क्लोज. जो भी चिक बोर्न होकर आता है उस चिक में क्या होता है दे डो नॉट हैव फैदर्स. उसके कोई फैदर्स नहीं होते हैं उसकी आईज भी क्लोज होती हैं. ठीक है जो यंग वन बोर्न होता है. सो द पेरेंट बर्ड्स क्या करते हैं उनको फीड देते हैं उनको खाना देते हैं उनको सिखाते हैं दैट हाउ टू फ्लाई. लाइक आर पेरेंट्स गिव अस मिल्क व्हेन वी वर स्मॉल. हमें मिल्क देते थे हमें बहुत कुछ खाने को देते थे. अभी भी हम कुछ ना कुछ ऐसा लाइक वी ड्रिंक मिल्क वी ईट सम हेल्दी डाइट्स बैलेंस डाइट टू ग्रो. बड़े होने के लिए हम करते हैं. तो इसी तरह से हमें पेरेंट्स हमें नई नई चीज़ें भी सिखाते हैं. सेम थिंग बर्ड्स में भी होती हैं. तो बर्ड्स क्या करते हैं दे फीड देम एंड टीच देम हाउ टू फ्लाई. उनको सिखाया जाता है कि किस तरह से फ्लाई करना है. दे लुक आफ्टर देम टिल दे आर स्ट्रॉन्ग इनफ टू लुक आफ्टर देमसेल्व्स. तो उनका ध्यान रखा जाता है जब तक वो उड़ना नहीं सीख जाते जब तक वो अपना ख्याल रखना नहीं सीख जाते. सो दिस वॉज अबाउट द एग एंड एनिमल्स दैट ले एग. आज हमने सिर्फ किसके बारे में पढ़ा है बर्ड्स के बारे में. आज हमने सिर्फ बर्ड्स के बारे में पढ़ा है. तो बर्ड्स के बाद हम पढ़ेंगे फिश फ्रॉग रेप्टाइल इंसेक्ट्स सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे. सो इन दिस सेशन ओनली दिस एंड यू ऑल हैव टू रीड दिस टॉप दीज टू टॉपिक्स एनिमल्स दैट गिव बर्थ टू यंग वंस एंड एनिमल्स दैट ले एग्स अबाउट द बर्ड्स ओनली. ओके यू ऑल हैव टू रीड दिस केयरफुली एंड येस दैट इज ऑल फॉर टुडे. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. बाय बाय.